भाई कुछ लोग बता रहे हैं कि वहाँ पे कोई वजन नाप रहा है, वो वजन नापने के 5 रुपए ले रहा है। यही देखते हैं क्या कर रहा है। जल्दी आइए, देखते हैं। अरे ये भैया जी लगता बैठे हुए हैं, वजन नाप रहे हैं। भैया जी वजन नाप कितने रुपए ले रहे हैं वजन नापने का? 5 रुपया। 5 रुपया मात्र। कांटा कौन सा है भैया जी? कांटा तो बता नहीं पाएंगे। बता नहीं पाएंगे। अच्छा, अभी तक कितनी कमाई हो चुकी है? हैं? अभी तक कितने लोग आ चुके हैं आपके पास? अरे जितने भगवान दे दें उतने। अच्छा। किसी ने अभी नपवाया अभी तक? नपवाते तो आते जाते रहते हैं। तो कमाई हो जाती सही से?